पहले आप ये वीडियो देखिए फिर पढ़ते हैं इसके फनी कमेंट। छोड़ के ऐसे हाल में जो तुम जाओगे, सच कहता हूँ जाओ यार अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। भाई दूध क्या भाव है? जली ना, तेरी भी जली ना। 12,000 हॉर्स पावर का सबसे ताकतवर इंजन है। वाह क्या सीन है। बेटा इससे टकराओगे तो बेमौत मारे जाओगे। बात तो सही है। गाड़ी अच्छी है, ड्राइवर कमजोर लग रहा है। क्या बात कर रहे हैं।